हेलो दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं उत्तराखंड बर्ड्स रुद्रपुर में। और आज मैं आया हूं आयुष भाई के घर पे कॉलोनी की वीडियो बनाने। इनकी कॉलोनी में बर्ड्स छोड़ेंगे आज। तो आज मैं आया हूं आयुष भाई के घर पे। तो ये आज कॉलोनी में अपने मटकी लगाई इन्होंने। मटकी लगाने की वीडियो है ये। अपने बजीज भी छोड़ दिए इन्होंने आज। तो मैं आया हुआ था यहाँ पे आज किच्छा आयुष भाई के पास। तो उन्हीं के घर की वीडियो बना रहा हूँ आज मैं। तो आप देख सकते हैं ये सब छोड़ दिए हैं बजीज। गर्मी के कारण नीचे रख रखे थे ये। तो अब ये हमने छोड़ दिए कॉलोनी में। छोड़ने के बाद में प्रोग्रेस दिखाएंगे इनकी आप लोगों को। ये देखो सब एक एक करके छोड़ रहे हैं। 5 पेयर हैं इनके पास। 5 पेयर पूरे के पूरे छोड़ दिए इन्होंने। मटकी 6 लगाई हैं। जितने पेयर हों आपके पास मटकी फालतू लगाएं आप। तो ये देखो छोड़ रहे हैं आयुष भाई ये देखो एक एक करके छोड़ रहे हैं ये सब बर्ड्स अपने। और यहाँ पे इनके पास पिंजरा खाली हो गया है ये देखो कैसे छोड़ा ये। और ये देखो अब कैसे छोटे से पिंजरे में से अब बड़ी कॉलोनी में आ गए हैं दोबारा से। तो बहुत खुश हैं इस टाइम ये। और जल्दी ब्रीडिंग पे आ जाएंगे अब ये बहुत तेज है। मेरे घर की रेड आई है। ये देखो ये रेड आई है ये हाथ में इनके ये गई है फीमेल। रेड आई फीमेल है ये। तो छोड़ दिए हैं सब पिंजरे में कॉलोनी में सब छोड़ दिए हैं। देख सकते हैं आप लोग ये आयुष भाई हैं। अभी बात कराता हूँ इनसे मैं आपकी। अभी अच्छा, ये खुद बताएंगे। सफ़ेद वाले छोड़ो नहीं छोड़ो अभी अच्छा मोशन से लगे हुए हैं। अभी छोड़ना सही नहीं है इसमें। एक को मोशन से एक को नहीं है। ये दोनों अच्छा। एक को छोड़ दो इसमें। एक को छोड़ दो उठा के लेके जाओ। ये रेड आई का जोड़ा है एक। इसे भी छोड़ेंगे इसमें। ये रेड आई है जोड़ा ये देख रहा हो आप लोगों को। इसे भी इसमें छोड़ेंगे कॉलोनी में। ये देखो आप छोड़ते हैं इसे भी। ये छोड़ो नहीं छोड़ो मोशन से लगे हुए हैं। छोड़ देना और क्या सही हो जाएंगे। वरना बात को देख लिया ज़्यादा लगो बता दो। ये देखो ये छोड़ दिए हैं हमने अब कॉलोनी में। छोटे से पिंजरे में से अब कॉलोनी में आ गए हैं। थोड़ा अच्छा लग रहा है। तो बड़ी कॉलोनी के ये फ़ायदे होते हैं। पिंजरे में थोड़ा मतलब अजीब सा लगता है। जब अभी तक कॉलोनी में छोड़े नहीं ना इसलिए ज़्यादा। अब पहली बार कॉलोनी में छोड़े हैं ये। पहले वाले जो थे वो थे कॉलोनी में इनकी आदत है। रेड आई जो हमने पहली बार छोड़े हैं रेड आई इसमें। अच्छी है रेडी कॉलोनी। कॉलोनी कितनी अच्छी लग रही है अभी ये। रेड आई छोड़ दिए हैं उसको छोड़ दिए हैं। ये अच्छे लग रहे हैं कॉलोनी में। अभी नई पर्च लगाई है इसमें। पर्च भी नहीं लगाई है ये कॉलोनी में। ये देखो अब बैठे हुए हैं ये कैसे बैठे हुए हैं सब ये। अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है छोटे से पिंजरे में से निकल के इतनी बड़ी कॉलोनी में आ गए ये। तो चलते हैं फिर अब हम दूसरी वीडियो में स्वागत करेंगे आपका। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उत्तरांचल बर्ड्स रुद्रपुर ये देखो। टाइम में आज